तो कैसे हैं स्वाद के मित्रों। मैं शैबूबी स्वागत करता हूं ऑनेस्ट किचन के अंदर। आज आपके लिए लेके आया हूं ब्रेड पकौड़ा, वो भी दो तरह से। चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पे ले लिया मैंने एक प्याज, थोड़ी सी अदरक, एक मिर्ची और थोड़ा सा धनिया। इनको कर देते हैं चॉप। अब आते हैं मेन मुद्दे पे, मतलब कि बेसन का बैटर बनाने के लिए। तो इसके लिए 1 कप बेसन मैंने यहाँ पे चाहिए और उसके बाद स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए। और ये रही थोड़ी सी लाल मिर्च, ज़्यादा नहीं डालनी है। और थोड़ी सी कलर उठाने के लिए हल्दी, ये भी बहुत कम डालनी है, ज़्यादा डालेंगे तो काला पड़ जाएगा। और ये रहा थोड़ा सा मीठा सोडा, ये भी बहुत ही कम नाम का। और ये रही थोड़ी सी अजवाइन, जिसको हमको हाथों से रगड़ के डालनी है। अब आती है गड़बड़ वाली जगह, मतलब कि बैटर बनाने की जगह। जब भी बेसन के अंदर पानी मिलाएं, मतलब कि बेसन क्या मैदे में भी मिलाएं या आटे में मिलाएं, तो हमेशा पानी थोड़ा थोड़ा करके मिलाएं। इससे कभी लम्स नहीं पड़ेंगे, मतलब कि आपकी गांठें नहीं पड़ेंगी और बैटर बहुत ही स्मूथ बनेगा। ये देखिए कितना स्मूथ बन गया है। अब आती है वो चीज़ जो कि आमतौर पे लोग भूल जाते हैं, मतलब कि तेल। तेल बैटर में डालना बहुत ज़रूरी होता है, इससे ये क्रिस्पनेस आती है। बैटर को रख दीजिए 10-12 मिनट के लिए सेट होने के लिए। और यहाँ पे हम अपने आलूओं को तोड़ लेते हैं, मतलब बॉयल आलू हैं जिनको हमने तोड़ लिया है। मतलब कि ग्रेट नहीं करना है, कद्दूकस नहीं करना है। और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया। ये रही लाल मिर्च पाउडर, ये थोड़ी कसूरी मेथी है रोस्टेड की हुई, हल्की सी रगड़ के डाल दीजिए। और काली मिर्च हमेशा फ्रेशली कूट के डालनी चाहिए, तो ये फ्रेशली कूट के डाल दी। थोड़ी सी हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक और थोड़ा सा धनिया डाल देंगे। और प्याज को रख देंगे। प्याज को नहीं मिलाएंगे, अभी नहीं मिलाना प्याज को, बाद में मिलाएंगे प्याज को। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। भाई एक खास चीज़ तो अभी तक मिला ही नहीं, ये रहा अमचूर पाउडर। अगर ये नहीं मिलाया तो लाइव जिंगल वाला नहीं हो पाएगी, मतलब कि हमारा ब्रेड पकौड़ा मज़ा नहीं आएगा। हल्की सी खटास वाली चाहिए। और ये गया प्याज। प्याज लास्ट में इसलिए मिलाया जिसकी वजह से प्याज पानी ना छोड़े। और मिक्सचर बन गया है और इसको कर दीजिए साइड में। और यहाँ पे हमारी ब्रेड रेडी है। ब्रेड सबसे छोटी वाली ली है, मतलब कि स्लाइस में थोड़ी सी बड़ी भी आती है, एक सैंडविच ब्रेड भी आती है। हमने सबसे छोटी ली है इसलिए कि हमको 4 ब्रेड करनी नहीं पड़ेगी, मतलब कि 2 ब्रेड से ही काम चल जाएगा। और ये देखिए इस तरह से आराम से इसको लगाइए और इसमें किनारियों पे थोड़ा रख दिए। ज़्यादा भरने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा भरेंगे तो फटेगा या फिर बड़ा बड़ा सा उसका मुंह खुल जाएगा। इसलिए इतना लगाएं कि आराम से वो दब जाए। और इसकी किनारियों को थोड़ा सा छोड़ दीजिए क्योंकि ये दबाने के काम आएंगी। ब्रेड का कट है ना, जिस ब्रेड का जैसा कट हो उसको उसी साइड की तरफ से रखिए, जिससे कि हमारी जो साइड्स हैं वो बाहर नहीं निकलेंगी। और इस तरह से दबा के हल्के हाथों से रख दीजिए। और ये वापस आलू इसी तरह लगाइए। किनारियों को थोड़ा हल्का हल्का छोड़ दीजिए क्योंकि हमारे को किनारियाँ दबानी है। और ब्रेड स्लाइस जहाँ से जिसका कट है वो वहीं से रखिए। ये देखिए ऐसे हल्के हल्के हाथों से इसकी किनारियों को दबा दीजिए। इसको कर लीजिए 1/2। ये छोटी छोटी ब्रेडें हैं क्योंकि घर में जो कढ़ाइयाँ होती हैं ना बहुत छोटी छोटी होती हैं, हलवाई की तरह बड़े बड़े तो होते नहीं हैं। अब क्या करना है, ये हल्के हल्के हाथों से फिर से दबा दीजिए। ये देखिए इसकी किनारियाँ बंद हो जाएंगी क्योंकि किनारियों के अंदर बेसन चला गया ना, वो कच्चा सा रह जाता है। और लास्ट में ये गई थोड़ी सी हींग, क्योंकि ये बेसन का है बहुत बड़ा दोस्त। क्योंकि बेसन थोड़ा हैवी होता है तो इसमें डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर भी आता है और डाइजेशन भी अच्छा रहता है। अब ये देख लीजिए कंसिस्टेंसी अच्छी तरह से देख लीजिए, ना तो ये पतली होनी चाहिए ना ही ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी होनी चाहिए। अब बेसन में जो पकौड़े डालने का जो तरीका होता है ना, वो भी बहुत मायने रखता है। ये देखिए हल्का सा अप एंड डाउन कीजिए, उसके बाद में इस तरह से उठाइए। ऐसे उठाते ही हाथ आपका सीधे रहना चाहिए, मतलब कि बेसन नीचे की तरफ आ जाएगा। ऑयल का टेम्परेचर मीडियम होना चाहिए, ज़्यादा लो रह गया तो सारा पकौड़ा तेल भी जाएगा। और अच्छी तरह से फिर से कोट करना बताता हूँ। ये देखिए अपने हाथ को ऊपर की तरफ कर लीजिए। ऊपर करने से क्या होता है, बेसन वापस बहकर पकौड़ी को पकड़ लेता है, नीचे की तरफ नहीं बहेगा, मतलब तेल में सारा बेसन बेसन नहीं हो जाएगा। और इस तरह से पकोड़े धीमी धीमी आंच पे, मतलब कि मीडियम आंच पे पकने दीजिए। गरम तेल में डालते ही बेसन तुरंत लॉक हो जाता है। और बेसन का जो पकोड़ा होता है ना, मतलब कि ब्रेड का जो पकोड़ा है, इसको आपको तुरंत पलटना भी है क्योंकि ऊपर की तरफ से वरना ऑयल पी जाएगा।
मतलब कि आपको मुश्किल से 1 मिनट रखना है और तुरंत उसको बड़े प्यार से धीरे धीरे करके पलट देना, और आसानी से पलटना कि इससे कि एक दूसरे पर स्लैप ना हो जाए। एक दूसरे पे गिरेंगे तो बेसन क्या ऊपर की तरफ से हल्का हल्का सा कच्चा कच्चा सा रहता है, तो वहाँ पे दूसरे पे गिरेगा तो दूसरे की तरफ गिर जाएगा। मेरे को देखो ये थोड़ी सी परेशानी हुई यहाँ पे, तो मैंने थोड़ा सा इसको स्लिप कर दिया साइड में। ये देखिए, एक अच्छे शेफ़ की पहचान है कि जो ये छोटे छोटे से आपको दाने दिख रहे हैं बेसन के, ये बहुत ही कम होनी चाहिए तेल में। अगर ज़्यादा है तो अभी प्रैक्टिस की थोड़ी ज़रूरत है। और यहाँ पे हमारा पकोड़े हो गए हैं तैयार, क्रिस्प बिल्कुल। फटाफट से इनको निकाल लेते हैं क्योंकि हमारे दूसरे वाले पकोड़े हमारे इंतज़ार कर रहे हैं, मतलब कि दूसरे वाले स्टाइल से। ये तो हो गए भाई हमारे शौकीन लोगों के, अब हेल्थ कॉन्शियस लोगों का तो ध्यान रखना पड़ेगा ना। तो अब जो बेसन का बैटर बचा है बहुत ही कम बचता है, उसमें साइडिंग से डिप नहीं हो पाता है, तो हल्का सा पानी डाल दीजिए, हल्का सा। और थोड़ी सीजनिंग चाहे नमक मिर्ची बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं, वैसे कोई ज़रूरत नहीं होती खास। उसके बाद में ये जो ब्रेड का पकौड़ा है पूरा पूरा डाल दीजिए, कटिंग वटिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे मैंने कोई ऑयल भी नहीं लगाया है, एक बूंद ऑयल की लगाने की भी ज़रूरत नहीं है अगर आपका नॉन स्टिक पैन है तो। हीट बिल्कुल मीडियम टू लो रहेगी, बिल्कुल भी तेज़ नहीं होनी चाहिए वरना बेसन हल्का सा कच्चा रह जाएगा। धीमी धीमी आंच पे इसको सेकते रहिए। और ये साइड की कॉर्नर्स है ना, इस तरह से खड़ा कर दीजिए। ये देखिए जैसे फ्रेंच टोस्ट बनाते हैं ना, सेम टू सेम वही है, मतलब इंडियन फ्रेंच टोस्ट हो गया स्टफिंग वाला। सबसे बढ़िया बात यह है कि इसमें बेसन की कोटिंग बहुत ही कम लगी है, तो इसको पकाने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। हल्का सा बेसन लगा है तो उसको थोड़ा सा टाइम लगता है, मतलब 2 से 3 मिनट के अंदर धीमी आंच पे हमारा ये ज़ीरो ऑयल वाला ब्रेड पकौड़ा भी तैयार हो जाएगा। एक खास बात और कि ब्रेड पकौड़ा में हमेशा ब्रेड थोड़ी सी पुरानी लें, फ्रेश ब्रेड ना लें, वरना वो डिप करते टाइम टूट जाती है। ब्रेड पुरानी रहेगी टूटेगी नहीं। अब बन गए हमारे पकौड़े, ये देखिए अच्छी तरह से कोट हो गए हैं, चारों तरह से चिपक गए हैं। और देखिए हाथों में तो ऑयल आ ही नहीं रहा, अरे ऑयल लगाऊंगा नहीं तो आएगा कहाँ से। ग्रिल पकोड़े में तो ऑयल है नहीं। अब जरा देखते हैं डीप फ्राई वाले में ऑयल तो होगा ही होगा, इसमें तो ऑयल होगा ही होगा। चलिए करते हैं चेक, पेपर नैपकिन से दबा के देखते हैं इसको। ये देखिए इसमें भी ऑयल नहीं आया है ना, बहुत बड़ी बात। वरना आम तौर पे ब्रेड पकोड़ा में तो ऑयल ही ऑयल भरा रहता है, हमारे ब्रेड पकोड़ा के अंदर ऑयल ही नहीं है। कितनी बड़ी बात है, यही तो है साइंस। और देखिए क्रिस्प हो गया अच्छी तरह से। ब्रेड पकोड़ा ऑयल क्यों नहीं पिया, क्योंकि हमने बैटर के अंदर थोड़ा ऑयल डाल दिया था, टेम्परेचर का ध्यान रखा और बैटर किस तरह से गाढ़ा पतला उसका भी ध्यान रखा। चलिए अब खा लेते हैं, बहुत ही टेस्टी बना है। ये वही सॉल्ट की इमली वाली चटनी है जो मैंने ऑलरेडी बना ली थी, लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी ज़रूर बताना, अच्छी लगे तो लाइक करना। थैंक यू दोस्तों, फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ में। जय हिंद।